हेलो गाइस, होप सभी आप अच्छे होंगे। तो आज हम टेस्टिंग करने वाले हैं सोनी के यूरो 2 की। तो ये जो यूरो 2 सीरीज़ है, जो कि सोनी के बड़े शेल्स की सीरीज़ है, जिसमें कि 21st सेंचुरी पायरो गार्डन आता है। तो ये सब बड़े शेल्स हैं जो कि जैसे डुओ सीरीज़ आती है उस तरीके के शेल्स होते हैं, जिसमें कि ये 56 शॉट्स होते हैं, जो कि डिस्प्ले और हाइट बहुत ज़्यादा होती है। तो आज हम उसकी टेस्टिंग करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इसका डिस्प्ले कैसा रहता है।